गांव के बाहर एक पुराना स्कूल था। लोग कहते थे कि वहां रात 12 बजे अपने आप घंटी बजती है। कोई भी उस स्कूल के पास जाने की हिम्मत नहीं करता था। एक दिन रवि ने सच जानने की ठान ली। वह रात को कैमरा लेकर स्कूल पहुंचा। जैसे ही घड़ी ने 12 बजाए, टिन टिन घंटी की आवाज गूंज उठी। स्कूल का दरवाजा अपने आप खुल गया। अंदर एक क्लास से बच्चे की धीमी आवाज आई, सर, मुझे घर जाना है। रवि डर के मारे पीछे मुड़ा। उसके सामने एक जला हुआ चेहरा वाला बच्चा खड़ा था। अगली सुबह स्कूल के बाहर सिर्फ रवि का कैमरा मिला, लेकिन रवि कभी नहीं मिला। आज भी रात 12 बजे उस स्कूल में घंटी बजती है।